एक और वायरल वीडियो की शुरुआत। यहाँ मेज पे बहुत गंदगी हो रखी है, वैक्यूम क्लीनर लाते हैं। तोड़ू सिंह, वैक्यूम क्लीनर लेके आना। अब क्या तोड़ दिया तुमने? सर वैक्यूम क्लीनर टूट गया। वैक्यूम क्लीनर भी तोड़ दिया। अब कैसे सफाई करूं, कैसे करूं? ओह, इससे तो बाहर निकल रहा है। यहाँ कलेक्ट कैसे करूं? तो इसमें हमने यहाँ पे एक बॉटल फिट कर दी है और इस बॉटल के साइड में एक दो छेद हमने यहाँ पे कर दिए हैं। तो आप कमेंट करके बताओ यहाँ फिजिक्स का कौन सा कॉन्सेप्ट लगा है, कमेंट करो।